तो गाइस गुड मॉर्निंग। तो अभी बज चुके हैं सुबह की 11। तो हम आ चुके हैं चित्तौड़। तो चित्तौड़ के कुछ व्यूज़ भी मैं दिखाता हूँ, तो देख लो। और हम अभी जा रहे हैं मंदिर में, तो मंदिर का व्यूज़ आपको नहीं दिखा सकता, तो इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा फोर्ट पे जाने के लिए, तो वो भी देख लो आप। तो फाइनली हम चित्तौड़ से निकल चुके हैं और अभी हम होटल पे खड़े। तो यहाँ से चित्तौड़ भी 10-15 किलोमीटर आगे है। तो चित्तौड़ से फाइनली हम निकल चुके हैं और खाना खाने के लिए रुके। तो आप भी व्यू एंजॉय करो चित्तौड़ वाला। ज़्यादा तो व्यू लिया नहीं है क्योंकि हमारे पास टाइम कम था, इसलिए। तो चलो अभी निकलते हैं, आप व्यू एंजॉय करो तब तक। गाइस तो अभी आप देख रहे हो, जो आप वीडियो देखने वाले हो, वो है सुजीत रोड स्टेशन की। तो इस तरह से कुछ सुजीत रोड स्टेशन है, बहुत बड़ा है, मतलब 4 लेन ट्रेन ट्रैक है, तो बहुत बड़ा है। तो इसीलिए हम वहाँ से जल्दी चले आए थे, क्योंकि सुबह में एक कस्टमर को मैंने छोड़ने भी जाना था। अब 4 मेंबर को मैं छोड़ने आया हूँ। तो 4 मेंबर, अभी 3 मेंबर बाकी है। वो कुल मिला के 7 मेंबर थे, तो 4 मेंबर को मैं छोड़ने आया हूँ। तो अभी 3 मेंबर और बाकी है। 3 मेंबर दो या 3 दिन के बाद जाएंगे। और ये जो एक्सप्रेस है वो आज सुबह, मतलब अभी 7 बजा है, तो आज सुबह से निकलेगी। तो कल शाम को 8 या 9 बजे तक वहाँ पे पहुँचाएगी बेंगलोर। तो यहाँ पे मैं छोड़ने आया हूँ। मेरे कस्टमर है जो, वो है राजस्थान टू बेंगलोर। राजस्थान मतलब सोजीत रोड, जो पाली के पास पड़ता है। तो चलो उसको छोड़ने भी आया हूँ। तो अभी ट्रेन जा रही है, उनकी वीडियो भी एंजॉय करो। तो वो वीडियो भी मैंने रख दी है, तो वो भी आप एंजॉय करना, ठीक है। तो चलो मिलते हैं दूसरे और लोकेशन पे, तब तक के लिए बने रहो हमारी वीडियो।
गाइस गुड मॉर्निंग। तो आप देख रहे हो कि दूसरे दिन की सुबह हो गई है और मैंने कपड़े वपड़े भी चेंज नहीं किए। तो कल मैं निकला था दोपहर को 1:30-2 बजे के करीब निकला था राजस्थान से। फिर मैंने एक जगह पे ब्रेक लिया, 4-5 घंटे का ब्रेक लिया, सो गया था। फिर से सुबह में निकला 6 बजे। तो अभी मैं पहुंचा हूँ करजण पे, तो आप उसके व्यू भी एंजॉय कर सकते हो। और हम अभी मान लो कि मुश्किल से 3 या 4 घंटे में पहुंच जाएंगे। 1010 किलोमीटर अभी बाकी है, नहीं 110 किलोमीटर, सॉरी 110 किलोमीटर अभी बाकी है। तो चलो फटाफट पहुंचते हैं सूरत और नहा धो के फ्रेश हो जाते हैं, क्योंकि 15 दिन के बाद आ रहे हैं सूरत। और 15 दिन से पहले मैं गया था राजस्थान। 15 दिन हो चुके हैं गाइस इस बात को। तो चलो मिलते हैं फटाफट से आपको फ्रेश होके, ठीक है। तो चलो देखते रहिए और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए और व्यू भी एंजॉय करिए गाइस, ये व्यू बार बार नहीं मिलते।